नमस्कार। आज हमारा 5वां दिन है दिल्ली टू लद्दाख बाइक ट्रिप पे। और अभी हम हैं लद्दाख के पेंगोंग लेक पे। और अभी सुबह के 8 बज रहे हैं और टेम्परेचर 7-8 होंगे। बाकी ठंड है और हल्का सा मेरी तबीयत ठीक नहीं है। बाकी आप ये देखो पूरी पेंगोंग लेक देखो, एक बड़ा व्यू चेक करो इसके। दिया है।